हेलो वेलकम गाइस। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक होंगे यार। सबसे पहले ना 66 सब्सक्राइबर कर लिया, बहुत बहुत शुक्रिया यार। 6 वीडियो में आप लोगों ने 66 सब्सक्राइबर कर दिए हैं। उम्मीद है आगे भी ऐसे ही चलते जाएंगे। तो यार बिना किसी बकचोदी के ना शुरू करते हैं अपनी वीडियो। इसका नाम है रोहित कुमार। इसको लोग गुटका भाई के नाम से भी जानते हैं। तेरी तिजोरी का सोना नहीं, दिल है हमारा खिलौना नहीं। अगर मैं आपसे बोलूं भाई इसमें बहुत टैलेंट है, ये बहुत आगे जाए। बहनचोद सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं, मादर चोद के बच्चे। जाहिर बात है आपके मुंह से मेरे लिए प्यारे वर्ड्स निकलेंगे, जो है गाली। हाँ भाई इसमें बहुत ज़्यादा टैलेंट है। मैं आपको अभी दिखाता हूँ इसकी कुछ वीडियो, जिससे आप भी इसके दीवाने हो जाओगे। दिल तेरा चुराएंगे, अपना तुझे हम बनाएंगे। तो भाई देखी गुटका भाई की फैन फॉलोइंग। और हाँ, जो अभी तक सिंगल है ना वो टेंशन ना ले, गुटका भाई फॉर्मूला आ चुका है। अगर आप भी गुटका खा के ऐसी वीडियो बनाएंगे ना तो आपके पास भी जल्दी ही लड़की सेट हो जाएगी। ये दिल तेरी आँखों में डूबा, बन जा मेरी तू महबूबा। देखा भाई देखा, कितना टैलेंटेड लड़का है यार। तुम लोग कह रहे हैं यार ये सड़कों पे घूमते फिरते वीडियोस बनाते हो, उछलते कूदते वीडियो बनाते हो, ये कोई टैलेंट थोड़ी होता है। देखो इसको। तो देखा आपने, देखा ये कोई टैलेंट थोड़ी है यार, उल्टा सीधा कूद जाना बस टैलेंट समझ। यार असली टैलेंट तो ये है। तेरा नाम क्या? तो भाई ये मैं नहीं कह रहा कि ये इतना टैलेंटेड है। ये सारे व्यूवर्स, हमारे पब्लिक कह रही है, इंडिया की पब्लिक, हमारी पब्लिक नहीं, सॉरी मैं पाकिस्तान से हूँ। तो हाँ यार, ये जिसने भी रोहित पे रोस्ट मारा है ना, तो उनके मैं आपको ज़रा कमेंट्स शो करा के दिखा सकता हूँ। तेरी माँ की चूत साला, आई लव रोहित भाई। भोसड़ी के जलते हो रोहित से। बहन के लोड़े तेरी गांड धो ले। पहले रोहित भाई के बारे में बोलने से पहले देख के रोहित भाई के चाहने वाले कितने हैं, गांड मार देंगे तेरी। इस कमेंट से साबित हो रहा है भाई कि गुटखा खाने से क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं। नुकसानों को गोली मारो, लेकिन आप गुटखा खाओ, फैन फॉलोइंग में बनाओ, लड़कियां पटाओ और यार वीव भी कमाओ। अच्छा यार वीव भी। और यार ये मेरे को भी गुटखा खाना चाहिए अभी। तो यार मेरी चैनल जल्दी मोनेटाइज हो। तो यार नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा। गुटखा खा के मैं अपने व्यूव नहीं बढ़ाना चाहता। यार आज के लिए इतना ही। आज से हर एक वीडियो लाइक करने वालों की बड़ी पप्पी लूंगा और सब्सक्राइब करने वालों को एक पप्पी इधर, एक पप्पी इधर। पंजाब हो या सिंध, मकान हो या पिंड, तेरे सर पे पूरे बाल हो या टिंड। ये अजाब है, बुखार है, बीमारी सलाब है, तू दिन बैक अगेन। हालात है कठिन, सब बीमार है, पाकिस्तान वार पे तैयार है, हाथ में तलवार है, कलम तो बेकार है, इसीलिए सब बेरोजगार परेशान है।